हेलो गाइस, आप सभी का फिर से स्वागत है मेरे चैनल टेक एंड हैक्स पे। और गाइस, आज मैं एक और नया सराउंड साउंड्स का वीडियो लेके आया हूँ। इस वीडियो का बेस्ट एक्सपीरियंस पाने के लिए आप अपने हेडफोन्स निकाल लीजिए। तो चलिए बढ़ते हैं इस वीडियो की तरफ। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इस वीडियो के नीचे देखिए एक लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है, उसे दबाइए और उसके बगल में जो बेल का आइकॉन है उसे भी दबाइए, ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूँ तो आप उसे देख सके। तो चलिए गाइस, शुरू करते हैं आज का वीडियो। गाइस, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।